तो जैसे कि गाइस आप सभी को पता ही होगा कि मैं कर रहा हूँ अपने 50 साल पुराने बुलडोजर को 2026 में कन्वर्ट। तो आज अपने 50 साल पुराने बुलडोजर को 2026 में कन्वर्ट करने का डे 2। तो डे 2 में आज अपन करेंगे अपने बुलडोजर के पुराने कलर को रिमूव। तो अपने वर्कशॉप पर रखी हुई ग्लेंडर मशीन को चालू करके फाइनली लग जाते हैं अपने काम पर, यानी कि अपने बुलडोजर से पुराने कलर को रिमूव करने। और 1.5 से 2 घंटा कंटिन्यू ग्लेंडर मशीन को चलाने के बाद लेफ्ट साइड के कलर को कुछ इतना उतार देते हैं और फिर आ जाते हैं अपने ग्लेंडर मशीन को लेकर अपने बुलडोजर की फ्रंट साइड पर, यानी कि बुलडोजर के फ्रंट साइड का कलर को रिमूव करने। और हमें अपने बुलडोजर से पुराने कलर को अच्छी तरीके से निकालना पड़ेगा, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी पुराना कलर अपने बुलडोजर पर रह गया तो बुलडोजर के ऊपर नया कलर जो हम करेंगे उसमें इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो गाइस नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए पेज को फॉलो करके मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो।